goal achieved by those who believe the failure is inevitable. Accept the fact that you are responsible for your own career. With these inspirational words, I would aspire to initiate our today's program. Hello, Julie, and a very warm, it's a very cloudy morning, cloudy afternoon to all of you. I'm Shushkirangmo on behalf of Wakha Mulbekh Shargole Fokar, a student educational forum. I would like to welcome all of you who all have came over here from all the way. And I'm pretty sure that today we all gonna learn something from this productive session. And indeed, it's a very great honor to have with us headmaster from Government High School Wakha and headmaster from Government School Mulbekh, principal from Spring Dales Public School, Government High School Khalse, and especially I would like to say thank you to our Sir Rikzin, the principal of Higher Secondary School, for letting us organize this productive session at this Asst Prof. Okay, thank you very much. Also, I would like to introduce today's speaker. So before introducing their name, first and foremost, I would like to convey their achievements in various fields. So first of all, we have Rinjan Tunduk. He is an assistant professor and also a gold medalist from Jammu University. Counselling, he did his BTech from NIT Srinagar, and recently he is a junior engineer in JKTTB. Tunduk Tashi, he did his MBBS from GMC Jammu. Currently he is a doctor at PhD in Sherdon. Sirin Tunduk, pursuing research in Indian Institute of Science Educational Research, IISER, Kolkata. He did his BTech Computer Science in IT Srinagar. Currently, he is an instructor in Jammu Kashmir State Texas Department. Dr. Nawaz, he is a doctor dentist surgeon. Sir S.H.O. Wakha. Okay, so Sir Rikzin Singh, he is the principal of this school. Stanzin Nibu, he is a PO in Punjab National Bank. Thank you very much. Okay, dear student, first of all, I would like to call Rinjan Tunduk. So please come over the stage and convey your message. Respected principal, Government High Secondary School, Shargole, all other speakers who have come here, all the staff members of this institution, and dear children, good afternoon. तो सबसे पहले मैं हमारे जो वाखा मुल्बेख शर्गोल फोकर स्टूडेंट एजुकेशन फोरम है उनका तहे दिल से शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ क्योंकि उन्होंने इतना अच्छा प्रोग्राम यहाँ पे ऑर्गेनाइज किया. ये प्रोग्राम हमें पता है लास्ट एक दो साल से भी ये हुआ करता था. लास्ट ईयर शायद स्टूडेंट हमारा एक रिस्पॉन्सिबिलिटी बनता है कि हम अपने जो आने वाले यूथ्स आने वाले जनरेशंस को गाइड करें कि वो कैसे आगे बढ़ना है कैसे आगे जाना है. हालांकि हमारे टाइम पे
जब हम यहाँ पे पढ़ा लिखा करते थे तो हमें ऊपर हमारे टाइम हमें ऊपर थोड़ा सा गाइड करने के लिए ज्यादा लोग नहीं होते थे, हालांकि कुछ लोग होते थे, कुछ लोगों ने हमें जरूर हमें गाइड किया कि आपको ये ऑप्ट करना चाहिए, आपको ये यहाँ पे इस फील्ड में जाना चाहिए। तो मैं समझता हूँ कि इस अभी इस वक्त अब इस टाइम में हमारे गाँव से, हमारे इस एरिया से, हमारे लद्दाख रीजन से वेल क्वालिफाइड लोग आगे पहुंचे हुए हैं, और मैं समझता हूं कि उनका एक रिस्पॉन्सिबिलिटी बनता है कि वो अपने जो आने वाली जनरेशन को गाइड करें। जैसे मैं सोचता हूं कि एक सोसाइटी को आगे जाने के लिए, एज अ सोसाइटी उसको उसका एक ग्रोथ होने के लिए, मैं समझता हूं कि उसको सोसाइटी खुद अपने आप आगे जाना जाता है, बट उसके ऊपर उसको कुछ खींचने वाला कोई, उसको पकड़ के ऊपर ले जाने वाला कोई होना बहुत जरूरी है, मैं समझता हूँ। जैसे मैं एग्जांपल देता हूँ तो आपको, जैसे हम यहाँ से कुछ सामान यहाँ से हम ऊपर भेजना है, जैसे थ्री स्टोरी बिल्डिंग में हमने कुछ हैवी चीज हमने ऊपर पकड़ के ऊपर खींचना है, तो हम क्या करते हैं कि नीचे से हम उसको धक्का भी दिया जाता है, तो ऊपर से खींचने वाला जब तक कुछ ना हो तब तक वो जो चीजें हैं ऊपर रूफ तक नहीं पहुंचता। तो उसी तरह मैं समझता हूँ कि हमें हमारे सोसाइटी, हमारे जो यूथ, हमारे जो जनरेशंस को ऊपर पहुंचाने के लिए, हालांकि वो खुद के अपने रिस्पॉन्सिबिलिटी होते हैं, अपने मेहनत करना पड़ता है, फिर भी ऊपर से कोई उनको गाइडेंस देने वाला, उनको प्रॉपर एक गाइडेंस इन द सेंस कि उनको किस जगह आपको इंटरेस्ट है, किस जगह आपको जाना चाहिए, किस जगह नहीं जाना चाहिए, वो चीज़ें बताना बहुत ज़रूरी है, मैं समझता हूँ। तो मैं इस पॉइंट पे हालांकि मैं अपना थोड़ा एक्सपीरियंस शेयर करना चाहता हूँ, उससे पहले मैं थोड़ा सा आपको ये बताना चाहता हूँ कि किस किस फील्ड में क्या क्या ऑप्शंस अवेलेबल है। जैसे हमारे अलग अलग स्पीकर्स हैं, अभी हर फील्ड में अलग अलग स्पीकर्स हैं, तो अपने एक्सपीरियंस एंड अपने फील्ड के बारे में हालांकि बताएंगे, फिर भी मैं थोड़ा सा इनिशिएट करना चाहता हूँ इन चीज़ों को। तो सबसे पहले हमें आगे बढ़ने के लिए तो हमारा जो इंटरेस्ट है, हमारे इंटरेस्ट को पहचानना बहुत जरूरी है। तो उसके साथ साथ में आप इंटरेस्ट, उसके साथ आपका स्किल, आप किस चीज में इंटरेस्ट रखते हो। जैसे आप 5th to 9th, 10th, 11th, 12th में आपको ये चीजें अपने आप ये लगेगा आपको कि हाँ मैं इन चीजों में मैं अच्छा कर सकता हूँ, इस चीज में अच्छा कर सकता हूँ। कुछ लोग होते हैं जैसे मैथमेटिक्स में, जैसे मैं खुद एक मैथमेटिक्स फील्ड से हूँ, तो मैं कहता हूँ कि जो 9th, 5th, 6th, 7th, 8th, 9th, 10th में होते हैं, तो वो लोगों को, उन लोगों को ऐसे होता है कि भाई मैं हाँ इस क्वेश्चन को मैं अच्छी तरीके से सॉल्व कर सकता हूँ। त्यांनी ते जाणे रँक खूप गेलं आहे ना, त्यांनी इन्स्पायर स्कॉलरशिप एलिजिबल छान त्यांना 5000 छान होणार त्याने टाइम मिळून दुरदृष्ट असते बिजू त्याने एससीबीएफटी स्कूलच्या समज एक शिक्षण द्यावे त्याने सिलेबस को घेताना ही आयसर एक्झाम मिस्टर वसीम याया इमले आयसर पुणे दुबरा बाजू त्यांना रेक्झिनोर बुच शिशोद नेमले स्तंजिन फांतोक सुतले बसगोने जुस्ते कामान यहाँ पहुंच आइसर कोलकाता या लास्ट का हमारा सेंट टू लुक आइसर कोलकाता है यानी गेजा सम आइसर स्कूल है या छी शिक जुआ योत ना छी शिक गेजा यंचेस योत ना या टिंगे योत ना गेजा मजा सोशल मीडिया के ते या छी जुपियोत ना फेसबुक इंस्टाग्राम छी के तिंगे जा समा क्वेश्चन छी जैसे मौका लेते थे। Right, if you guys are having any question, you can stand on your case and you can just ask. Super last question with that. If you have any question regarding to this career counseling, if you have any sort of question. Dasaya, so a question you have asked. I am from subject lectures and just please, yeah, come on, Dasaya, come on, expert, no, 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 answer, come on, yeah. So a question, please, Dasaya, come medical, yeah, so we, Dasaya, time, minutes, so answer, just. जी
ग्रेजुएशन करनी करना है, आपने ग्रेजुएट होना है किसी भी सब्जेक्ट में, मेडिकल में आपने एमबीबीएस करके भी आप यूपीएससी दे सकते हो, आप बीडीएस करके भी यूपीएससी दे सकते हो, आप इंजीनियरिंग करके भी यूपीएससी दे सकते हो, आप सिंपल बीए करके भी यूपीएससी दे सकते हो, कुछ भी ग्रेजुएट होना चाहिए, सिर्फ डिग्री होनी चाहिए आपकी, ग्रेजुएशन डिग्री आपके पास होनी चाहिए उस एग्जाम में अपीयर होने के लिए। फिर उसके लिए बहुत मेहनत करना पड़ता है, अगर आप फर्स्ट स्टेज यानी फर्स्ट ईयर से ही आप उसमें जुड़ जाओगे तो बेहतर होगा, प्रॉपर आपको यूपीएससी की तरह स्टडी करना पड़ेगा। सबसे इम्पोर्टेंट चीज इन अतीत एक कल्चर की कमी है टू गेट इंफॉर्मेशन, इंफॉर्मेशन हम ज़्यादा कलेक्ट नहीं करते, इंफॉर्मेशन कहाँ से आती, थ्रू रीडिंग प्रोसेस, अब हम रीड नहीं करते ज़्यादा, और एक हम न्यूज़पेपर नहीं पढ़ते, हम सिर्फ टीवी देखते, न्यूज़पेपर पढ़ना इज एन इम्पॉर्टेंट एस्पेक्ट इन यूपीएससी एग्जामिनेशन, बहुत इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट है न्यूज़पेपर पढ़ना, कोई भी न्यूज़पेपर, आप नेशनल न्यूज़पेपर बहुत जरूरी है यूपीएससी पढ़ने के लिए। Special thanks Executive Counselor Kargil Tinata and Nana Shargol Counselor Tine Mongatri Chandam Kongaja Rooks Nurmin Naja Tine Kong Counselor Dursa Nifarlanaja Rooks Training Ale Kong Ajishuma Ninta Kone Tuchi Sayare and the Kongai Kiri Constitutions Kong Kong Rooks over there. The student from one, the name is at one, Ninta Kone Tuchi Julayale. Thank you so much, Judith.